महाराष्ट्रातून सर्वाधिक डॉक्टर्स घडवणारा महाराष्ट्राचा महाब्रँड आयआयटी नीट आयआयटी जेडब्ल्यू आणि सीईटी च्या तयारी सर्वोत्तम पर्याय अकरावी नवीन बॅच साठी प्रवेश प्रक्रिया सुरू फिनिक्स मल्टी हॉस्पिटल अँड क्रिटिकल केअर सेंटर शिवाजीनगर नांदेड जय भीम मी विजय निलंगेकर सम्यक न्यूज लाईव्हच्या या विशेष बातमीपत्रात आपलं स्वागत करतो हे आहेत सचिन कासलीवाल सामाजिक कार्यकर्ते शेतकऱ्यांचे कैवारी एका संघटनेचे संस्थापक यांची राजकारण करण्याची पद्धतच वेगळी दिसून येत आहे आज नांदेड शहरात एकाच विषयावर दोन वेगवेगळे आंदोलनं झाली समर्थनार्थ व विरोधात हे महाशय दोन्ही ठिकाणी जाऊन त्यांना पाठिंबा दर्शविला झाले असे महात्मा फुले पुतळा परिसरात आरक्षणात अनुसूचित जातीचे वर्गीकरण करण्यात यावे असे सुप्रीम कोर्टाने जो निर्णय दिला याच्या विरोधात सकाळी पाईकराव यांनी आंदोलन केले या ठिकाणी सचिन कासलीवाल उपस्थित राहून या आंदोलनास पाठिंबा दर्शविला तर दुपारी जिल्हाधिकारी कार्यालयावर लोकस्वराज्य आंदोलन या सामाजिक संघटनेतर्फे वर्गीकरणाच्या समर्थनार्थ मोर्चा काढून आंदोलन करण्यात आले हे महाशय याच ठिकाणीही उपस्थित राहून पाठिंबा दर्शविला आता या वेगवेगळ्या दोन आंदोलनात या महाशयांनी पाठिंबा दर्शवल्याने उलट सुलट चर्चा मिलता है किसान जन आंदोलन भारत के भारत का मैं संस्थापक अध्यक्ष हूँ प्रेसिडेंट हूँ और इनकी जो मांगे है एस सी और ओबीसी जो इनकी मांगे है जो सुप्रीम कोर्ट ने जो रद्द कर दी वाली है वो वो जो उन्होंने मांगे करी वाली है वो गलत है वो उन्होंने वो हटा देना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट ने जो जो डिसीजन की जो वो गवर्नमेंट देंगी ये गलत है ये जो अभी डिसीजन आया है वो गलत है जब तुरंत इस पर स्टेट और सेंट्रल से, गवर्नमेंट ने फैसला लेके सुप्रीम कोर्ट की सभी ये जो आए वाली की ये है ये रद्द हो जाना चाहिए ये नम्र विनंती पूरे देश या मांगनी ये के लिया है रहे, जो पर्यत्या पूर्ण होना रहे रहे। रहे हो। नहीं किसान जन आंदोलन सोबत गवर्नमेंट सो भारप्शन है कुछ भी नहीं है ये गरीबों का देश नहीं है गरीबों को न्याय देने वाला देश नहीं है ये सिर्फ करप्टेड लोग है जिनको खुद के पास पैसा होना करोड़ो अरबों इतने करोड़ होना कि उनकी प्यास ही नहीं बुझ रही क्या करने वाले है समझ में नहीं आ रहा देश का इनके हाथ में देश बेचने का नहीं है नहीं तो ये देश बेच के का तो भी दूसरे देश में चले जाएंगे ऐसे लोग भारत में ऐसे लोगों को चुनो ऐसे लोगों पर अटैक करो छोड़ो मत बगावत करना है ऐसी तो बगावत करो कि रस्ते पे गरीब आदमी नहीं आना रस्ते पे अमीर आदमी आना अमीर आदमी रस्ते पे जुलूस निकालना गरीब आदमी महल में जाके बैठना तब जीत उसके पहले नहीं। ये बगावत करना है यही बगावत सही बगावत है अन्ना भाव साठे जितने भी देश के क्रांतिकारी जितने भी लोगों ने लड़े झगड़े जब सभी अपने देश को आजादी मिले वाली है वही काम करना पड़ेगा आप आश्वासन मुझे नहीं लगता आश्वासन से कुछ होता लेटर देने से कुछ नहीं होता लेटर थप्पी में लग जाता लेटर नहीं, लेटर के साथ में उसके पास जाके अटैक करना पड़ेगा और जीतना पड़ेगा जय हिंद जय महाराष्ट्र जय भी न्यूज लाइव बारी पानी यूट्यूब पर सब्सक्राइब करा